يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد إن أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم صدق الله العظيم حضرات محترم اللہ رب العالمین نے کائنات کے نظام کو چلانے کے لیے کچھ ایسے اس اعتبار سے بھی اس کا تقویمی حساب رکھا ہے کہ انسان اس تقویم کے مطابق اس کیلنڈر کے مطابق اپنے زندگی کے امور کو سر انجام دے سکے اور عرف عام میں ہم جب تقویم کی یا کیلنڈر کی بات کرتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ بات سامنے آتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے سالوں کے اعتبار سے جو نظام چلایا ہے اس سال کے 12 مہینے ہیں اور اس بات کی شہادت یہی آیت دیتی ہے جو آپ نے ابھی خطبہ مسنونہ میں سماعت فرمائی ہے کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ کہ اللہ رب العالمین کی کتاب کے مطابق مہینوں کی تعداد 12 ہے منہا اربعۃ حرم اس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں ذالک الدین القیم یہی دین قیم سیدھا سچا اور سچا دین ہے فلا تظلموا فیہن انفسکم اور ان مہینوں میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کیا کرو حضرات جہاں پہ 12 مہینے ہیں اور مہینے کی تعداد اس دن سے ہی 12 ہے یوم خلق السماوات والارض جب سے اس خالق کائنات نے آسمانوں کی یا زمین کی تخلیق کی ہے یہ اس دن سے ہی 12 تعداد ہے اب اس کی مزید تقسیم کے حوالے سے تو ہم بات نہیں کرتے کیونکہ ہمارا جو موضوع ہے وہ رجب کے مہینے کے حوالے سے ہے کہ رجب کا مہینہ اس کے ابھی ابتدائی دن ہے تو رجب کے مہینے کے حوالے سے شریعت مطہرہ میں آیا کوئی فضیلت کا خاص پہلو موجود ہے آیا اس کے کوئی مخصوص دن موجود ہے کہ جس دن روزہ رکھا جائے تو بہت ثواب ہوتا ہے آیا کوئی مخصوص راتیں اس مہینے میں موجود ہیں کہ ان راتوں میں اگر آپ مخصوص طریقے سے قیام کریں تو ثواب ہوتا ہے
آیا کوئی ایسا کوئی مخصوص دن موجود ہے کہ اس دن کی مناسبت سے آپ لوگوں میں کھانا تقسیم کریں تو آپ کو عام دنوں سے بڑھ کر زیادہ ثواب ہوگا؟ یہ چند باتیں ہیں جو ہم انشاءاللہ اس بحث میں کریں گے۔ آپ نے آیت کریمہ جو سنی ہے، اس آیت کریمہ کی روشنی میں صحابی رسول سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، السنة 12 شہرا، کہ سال کے 12 مہینے ہیں، ان 12 مہینوں میں سے منہا 4 حرم، 4 مہینے حرمت والے ہیں، 3 متوالیات، 3 مہینے حرمت کے اعتبار سے لگاتار ہیں، ذو القعدہ ہے، ذو الحج ہے، اور محرم ہے، اور چوتھا مہینہ ورجب مضر الذی بین جمادہ وشعبان، اور قبیلہ مضر کا رجب جو جمادہ اور شعبان کے درمیان میں آتا ہے۔ یہ اس آیت کی تفسیر ہے جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کتاب التفسیر میں سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے۔ اب یہ جو 4 مہینے ہیں حرمت والے ہیں، اس کا معنی کیا ہے؟ عرب کے لوگوں نے ان حرمت کے مہینوں کے حوالے سے کچھ اس اعتبار سے اپنی سیٹنگ کی تھی کہ لوگوں کے ساتھ قبائل میں لڑائیاں بھی ہو جاتی تھی، جنگیں بھی ہوتی تھی، فتنہ و فساد بھی ہوتا تھا، جدل بھی ہوتا تھا، تو ان حرمت والے مہینوں میں بالخصوص اہتمام کرنا پڑتا تھا کہ ان مہینوں میں لڑائی نہ ہو۔ قرآن کریم میں اسی لیے بتایا گیا لا تظلموا فیہن انفسکم، کہ ان مہینوں میں لڑائی کریں گے، اپنے آپ پہ ظلم کریں گے، لا تظلموا فیہن انفسکم، اپنے آپ پر ان مہینوں میں ظلم نہ کرو۔ اور قرآن کریم کی دوسری آیت جو سورہ بقرہ کی 217 نمبر آیت ہے، یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ قل قتال فیہ کبیر وصد عن سبیل اللہ وکفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله۔ یہ لوگ آپ سے حرمت کے مہینوں کے بارے میں دریافت کرتے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان لوگوں کو بتائیے قتال فیہ کبیر، کہ ان مہینوں میں اگر لڑائی اور جنگ کریں گے بہت بڑا گناہ ہوگا، کیونکہ اس کی حرمت پامال ہوتی۔ خیر، اب یہ رجب کا مہینہ، اس رجب کے مہینے کا نام رجب، اس کا معنی کیا ہے؟ عربی زبان میں کسی بھی لفظ کا مادہ دیکھا جاتا ہے، مصدر دیکھا جاتا ہے، تو اس اعتبار سے یہ ترجیب سے، یعنی اس کا معنی ہوا تعظیم کرنا، اس کے رتبے کا اور اس کی حساسیت کا دھیان کرنا، کہ اگر اللہ رب العالمین نے اسے حرمت والا بنایا ہے تو اس کی حرمت کا دھیان رکھنا، اور اس اعتبار سے ظلم سے، لڑائی سے، جدل سے، قتال سے پرہیز کرنا، یہ تمام لوگوں کے لیے لازم قرار دیا گیا تھا۔ اب شریعت مطہرہ میں وہی حرمت جو قرآن میں بتایا گیا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها یہ 12 مہینوں میں اللہ رب العالمین نے جو 4 مہینے حرمت کے قرار دیے ہیں، تعظیم کے قرار دیے ہیں، شریعت میں اس حرمت کو برقرار رکھا گیا۔
लेकिन साथ याद रहे सैयदना अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया इस महीने के हवाले से, ला फरअ वला अतीरा, के शरीयत मुतहरा में ना फरा की गुंजाइश है ना अतीरा की गुंजाइश। अब ये वो नाम है जो उमूमी तौर पर अवामुन्नास के यहाँ इसकी पहचान नहीं है, मारिफत नहीं है कि ये होते क्या है। फरा क्या है? ऊंटनी, गाय या बकरी का पहला बच्चा जिसे जाहिलियत में बुतों के नाम पे ज़िबा किया जाता था उसे फरा कहा जाता है। जानवर के यहाँ पहला बच्चा होना और उसको किसी बुत के ऊपर जाके उसके नाम पे ज़िबा कर देना उसको फरा रस्म कहा जाता था। शरीयत मुतहरा कहती है ला फरा, इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। शरीयत मुतहरा में किसी महीने की मुनासबत से चीज़ें ज़िबा नहीं होती, ना किसी बुत के नाम से होती हैं, ये सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम पे होती हैं। दूसरी बात जो हदीस में दूसरा लफ्ज़ है ला अतीरा, शरीयत में अतीरा की भी गुंजाइश नहीं है। और अतीरा क्या है कि अतीरा हर वो चीज़ जिसे रजब के महीना में बिलखसूस कोई भी जानवर उसे बुतों के नाम पे सिर्फ इसलिए ज़िबा किया जाता कि रजब का महीना अजमत वाला है, लिहाजा रजब के महीने की ज़िबा भी करना है तो बुतों के नाम पे करना है। हमारी शरीयत में इन दोनों रस्मों को ख़त्म करके ये कह दिया गया कि ला फरा वला अतीरा, शरीयत में ना फरा की गुंजाइश है ना अतीरा की गुंजाइश है। शरीयत मुतहरा में जो भी चीज़ें ज़िबा होती हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के नाम पे ज़िबा होती हैं या जिसका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया उसके मुताबिक ज़िबा होंगी। कोई चीज़ किसी बुत के नाम पर और किसी आस्ताने के नाम पर ज़िबा नहीं होंगी। आप कुरान करीम की आयत को सुनिए, सूरह माईदा की 3 नंबर। حُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ وَالدَّمُ وَلَحْمُ الْخِنْزِيرِ وَمَا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ وَالْمُنْخَنِقَةُ وَالْمَوْقُوذَةُ وَالْمُتَرَدِّيَةُ وَالنَّطِيحَةُ وَمَا السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हराम चीजों की इस आयत में तकसीम कर दी, वाजे कर दी। حرمت عليكم الميتة, तुम्हारे ऊपर मुर्दार हराम है। वद्दम, खून हराम है। वलहमुल खिंजीर, खिंजीर का गोश्त हराम है। वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि भी, और अल्लाह के अलावा किसी नाम पे भी जानवर को ज़िबा किया जाएगा उसको हराम करार दिया गया है। वो बुत के नाम पे हो, वो किसी आस्ताने के नाम पे हो, वो किसी मकबरे के नाम पे हो, शरीयत में इसकी गुंजाइश नहीं है। मैं उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही, जिसकी निस्बत गैरुल्लाह की तरफ करके ज़िबा किया जाएगा शरीयत में उसको हराम करार दिया गया। ये सूरह माईदा की 3 नंबर आयत है। और आगे भी सुनिए, अल-मुनखनिका, वो जानवर जिसका गला या गर्दन दब जाए, दबा दी जाए, वो मर जाए जानवर, वो भी हराम। अल-मौकूज़ा, चोट लगने से, एक्सीडेंट होने से जानवर मर जाए, वो भी हराम। अल-मुतरद्दी, बुलंदी से गिर जाए, वो भी हराम, गिर के मर जाए। और वन-नतीहा, जानवर जानवर को सींग मार के लड़ाई में मार दे, वो भी हराम। इल्ला मा ज़क्कैतुम, हाँ जानवर में अभी जान मौजूद है, आप ज़िबा कर ले तकबीर पढ़ के तो तुम्हारे लिए जायज़ है, अदरवाइज तो वो जानवर तुम्हारे लिए हराम हो जाएगा क्योंकि वो मर गया है। तो मेरे भाइयों, कुरान कहता है वमा दुबिहा अलन नुसुफ, जो तुम आस्तानों पे ज़िबा करोगे वो भी चीज़ हराम,
وان تستقسموا بالازلام, اور پاسے پلٹ کر قسمت آزمائی کرنا شریعت میں اس کو بھی حرام قرار دے دیا گیا. ذالکم فسق, یہ فسق ہے, یہ گناہ ہے. شریعت میں ابتداء میں پہلی آیت کا پہلا لفظ ہے حرمت, حرام قرار دے دیا گیا, اور ساتھ یہاں پہ فسق قرار دے دیا گیا, لہذا اب شریعت میں اس کی گنجائش نہیں ہے. حضرات آپ دیکھیے ہماری شریعت اتنی پیاری شریعت ہے اور اتنے اتنے بہترین پریسیڈنٹس اور واقعات اس میں موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی صورت میں, آپ کی احادیث کی صورت میں, سنن ابی داود کی حدیث ہے, حضرت ثابت بن ضحاک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, ایک صحابی آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ کے پوچھتا ہے کہ میں نے نظر مانی تھی کہ میں بوانہ مقام پہ جا کے جانور کو ذبح کروں گا, لہذا مجھے اجازت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو سوال کیے, اور آپ بھی ہمیشہ اس بات کو مد نظر رکھا کریں کہ جب بھی آپ کوئی چیز قربان کرتے ہیں, کوئی چیز خرچ کرتے ہیں, خاص نسبت کے ساتھ, آیا اس میں یہ چیز پائی تو نہیں جاتی؟ آپ نے پوچھا ہل کا نفیہ وثن من اوثان الجاہلیت یعبد, جہاں پہ بوانہ مقام پہ جا کے تم جانور ذبح کرنا چاہتے ہو, کیا وہاں پہ جاہلیت میں کا کوئی بت تو موجود نہیں ہے جس کی عبادت کی جا رہی ہے, اور آپ بھی وہاں پہ جا کے اپنا کنٹریبیوشن کر دیں کہ یہ ہماری طرف سے بھی ہو گیا, ایسا تو نہیں؟ اس نے کہا نہیں. فرمایا ہل کان فیہا عید من اعیادہم, کیا اس جگہ پہ کوئی ایسا کوئی میلہ وغیرہ تو نہیں لگتا کہ جس میں جا کے آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں؟ عید من اعیادہم, کہ جاہل لوگ اپنا کوئی میلہ ٹھیلا, کو خوشی کا سما, کوئی عرس وغیرہ کرتے ہوں اور آپ بھی جا کے وہیں پہ جا کے اپنا جانور ذبح کر دیں تو آپ بھی اس میں برابر کے شریک ہوں گے. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا بھی نہیں. جب دونوں باتیں نہیں پائی گئی تو آپ نے فرمایا اوفی بنظرک, اب اپنی نظر کو پورا کرو. یاد رکھنا فَإِنَّهُ لَا وَفَاءَ لِنَذْرٍ فِي مَعْصِيَةِ اللَّهِ الْخَالِقِ, جب بھی نظر کا معاملہ ہو, نظر مانی ہے, دو باتیں ذہن میں رکھنی. آپ بھی نظر مانتے ہیں کہ فلاں کام ہوگا میں یہ کر لوں, میں آپ کو اتنا انعام دے دوں گا, میں آپ کو اتنی چیز دے دوں گا, میں فلاں کام کر لوں گا. فرمایا لا وفاء لنذر فی معصیت اللہ الخالق, کوئی نظر پوری نہیں ہوگی جس میں اللہ کی نافرمانی ہوتی ہو. ولا فیما لا یملک ابن آدم, اور جس کا ابن آدم مالک ہی نہیں ہے. آپ بڑی سی نظر مان لیں کہ میں آپ کو ملک کا سربراہ بنا دوں گا, میری یہ مراد پوری کر دو, آپ کے اختیار میں ہے, بنا سکتے ہیں, لہذا ایسی نظر بھی پوری نہیں ہو سکتی. یہ سنن ابی داود کی حدیث ہے. لہذا جب بھی نظر مانیے, کوئی ایسا کسی سے وعدہ کریں, یہ ساری باتیں ذہن میں رکھا کریں. حضرات محترم, رجب کے مہینہ کے حوالے سے سب سے اہم بات, اس مہینے کی مناسبت سے مختلف لوگ اپنے اپنے تائی انہوں نے کچھ ایسی چیزیں بنائی ہیں جو اس مہینے کے ساتھ نسبت ڈال کے عبادت کے نام پہ کہ آپ یہ کام کریں آپ کو اتنا ثواب ہوگا. حضرات ایک بات ذہن میں رکھیے, ثواب اسی چیز کا ہی ہونا ہے جس کا اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن میں بتا دیا, یہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی سنت مطہرہ میں بتا دیا. میں اور آپ جتنا مرضی کو بات کہتے رہیں, اس کا علاج یہ ہے کہ اگر ہم نے کوئی ایسی بات آپ کی طرف نسبت کر دی, کوئی ایسی بات دین کا حصہ گھڑ کے بنا دیا جو دین کا حصہ نہیں تھی, تو ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث ہے صحیح بخاری کی 2697 نمبر, فرمایا من احدث فی امرنا ھذا
मा लैसा मिन फहुवा रद्दुन, जिसने हमारे इस दीन इस्लाम में कोई ऐसी चीज इनोवेट कर दी, इजाद कर दी, दीन में ऐसी बात को शामिल कर दिया, मा लैसा मिनहु, जो दीन का हिस्सा नहीं थी, फहुवा रद्दुन, वो रद्द है, मर्दूद है, रिजेक्टेड है, उसकी शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं। आपको कोई शख्स कहता है कि फलां काम करें इतना सवाब होगा, आप कहते हैं आपके पास प्रूफ क्या है इस बात का? कोई शख्स आपको कहे आप फलां जगह पे जाएं, वहां पे ना एक शख्स आपको 5-5 हज़ार का नोट दे रहा है, हर शख्स जाने से पहले पूछेगा यार कौन दे रहा है, इतना पागल कोई है? सबूत है कोई? कोई वीडियो बनाई हो, कोई ऐसी चीज हो, कैप्चरिंग की हो? जब कोई ऐसा सबूत ही नहीं होगा तो हम तो दुनिया का कोई काम ऐसा नहीं करते, तो अल्लाह के दीन के मामले में हम ऐसे हरकतें क्यों करते हैं या ऐसी बातों को बिला दलील कबूल क्यों कर लेते हैं? ये जो आप हर आलिम दीन से खुतबा मसनूना सुनते हैं कि इन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह, के बेहतरीन किताब, बेहतरीन बात जो है ना, बेहतरीन बात वो अल्लाह की किताब की बात है, जिसको कुरान मजीद की बात कहा जाता है। वह खैरल हदी, और बेहतरीन रास्ता, हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जनाब मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है। वह शर्मुल उमूर मुहदसातुहा, और मामलात में बदतरीन बात यह है कि इस दीन में आप कोई ऐसी बात पैदा कर दें जो नई हो, जो दीन का हिस्सा नहीं थी। वकुल मुहदसतिन बिदअ, याद रखना हर वो बात जो आप दीन में शामिल करेंगे जो दीन का हिस्सा नहीं थी, वो बिदअत शुमार होगी। साथी अक्सर पूछते थे बिदअत होती क्या है? हर वो बात जो आप दीन का हिस्सा बनाएं और कहें ये काम करने से सवाब होता है, वो बिदअत शुमार होगी, वो दीन का हिस्सा नहीं हो सकती। और आपने फरमाया कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, हर बिदअत गुमराही है, व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, और हर गुमराही जहन्नम का हिस्सा बनेगी। आप तसव्वुर कीजिए कि जब हम कोई ऐसा मामला दीन में शामिल करके ये कहें, आप तो सच्ची बात है, आपको ये बात इल्म होना चाहिए कि कोई शख्स आपको ये कह दे ना कि मोहम्मदी मस्जिद में नमाज पढ़े ज्यादा सवाब होता है, फौरी तौर पर उसको रोके कि आपने ये बात क्यों की है। आप किसी आलिम दीन की मोहब्बत में किसी मस्जिद में जाते हैं, चाहे 100 मील दूर चले जाएं, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन सवाब जहाँ पर ज्यादा मिलेगा वो वही मिलेगा जो जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। फरमाया ला तुशद्दुर रिहालु इल्ला इला सलासती मसाजिदा, अगर आप सवाब की नीयत से सफर करते हैं कि मुझे फलां मस्जिद में ज्यादा सवाब मिलेगा, तो रूए जमीन पर 3 मसाजिद के अलावा कोई मस्जिद नहीं है। आपने फरमाया मस्जिद हराम है, जमात से नमाज पढ़ेंगे 1 लाख नमाज का सवाब मिलेगा, और फिर दूसरी मस्जिद नबवी है। फरमाया मस्जिदी हादा, मेरी ये मस्जिद जिसको मस्जिद नबवी कहा जाता है, वहाँ पे नमाज पढ़ेंगे 1000 नमाज का सवाब मिलेगा, और तीसरी मस्जिद अक्सा है, सुनन इब्ने माजा की रिवायत के मुताबिक वहाँ पे भी 1000 नमाज का सवाब मिलेगा। हम ऐसे ही चीज़ें जोड़ते जाएं, फलां काम करें इतना सवाब मिलेगा, फलां काम कर लें इतना सवाब मिलेगा, दलील क्या है? इसी एतबार से ये एक सलातुर रगाइब के नाम से एक नमाज है, और आपको तरीका सुनकर बड़ी हैरानगी होगी कि क्या ये भी नमाज होती है? और आप तसव्वुर करें ये सारी चीजें दीन के अंदर शामिल की गई, हालांकि हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की आयात को मानने वाले, आयात बय्यिनात को सीने से लगाने वाले, जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुतहरा को अपनी दिलो जान से ज्यादा अजीज समझने वाले हैं, हमें किस बात की तकलीफ है कि एक हदीस सामने है, हम उसको माने ना, हमसे बड़ा तो फिर उस्ताख कोई नहीं होगा, हम उसको माने नहीं। लेकिन अगर आपने ऐसी बात दीन में शामिल कर ली जिसका उससे ताल्लुक ही नहीं है, फिर आपसे बड़ा बदतरीन शख्स कोई नहीं है कि आपने दीन में ऐसी बात शामिल कर दी कि नौज़ बिल्ला हम ये समझे कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौज़ बिल्ला ये भूल गए थे दीन में बताना। और आप देखें, पहली बात रजब शहरुल्लाह, कि रजब अल्लाह का महीना है, शाबान शहर शाबान मेरा महीना है, वह रमज़ान शहर उम्मती, और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है, कहाँ पे हदीस है? ज़खीरा हदीस में किसी जगह पे भी सेहत सनद के साथ मौजूद ही नहीं, लेकिन ये बात लोगों में मारूफ है और ऐसे ही चल रहा है। आप टीवी पे स्कॉलर्स को सुनोगे, जो सुडो किस्म के स्कॉलर होते हैं, वो भी यही बातें बयान करते हैं,
और जो चलते फिरते लोग मोबाइल्स पे बिला सबूत चीजें भेजी जाते हैं वो भी भेजी जा रहे हैं। आप अब देखिए कि सलातुर रगाइब में कि जो शख्स रजब की पहली जुमेरात के दिन उसका रोज़ा रखे और जुमे की रात को मगरिब और इशा के दरमियान 12 रखते हैं, दो दो रखते हैं करके पड़े और फिर हर रकत में फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरतुल कदर पढ़े और 12 मरतबा सूरतुल इखलास की तिलावत करे। जब नमाज से फारिग हो तो मुझ पर 70 मरतबा ये दुरूद पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिही, और फिर सजदा में चला जाए और 70 मरतबा ये पढ़े, सुब्बुहुन कुद्दूसुर रब्बुल मलाइकति वर्रूह। उसके बाद सर उठाकर ये दुआ पढ़े 70 मरतबा, रब्बिग़फिर वरहम वतजावज़ अम्मा तअलमु इन्नका अंतल अज़ीज़ुल अज़म। अब हैरानगी वाली बात है, ये तो तरीका ही ऐसा है, हमें तो अभी तक याद ही नहीं हो रहा, मैंने तो आपको देख के सुनाया कि ये कहां पे ये नमाज का तरीका है। जब आपने इसको सुन्नत के साथ जोड़ दिया तो आपसे बड़ा बदतरीन शख्स कोई नहीं है कि आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नौज़ बिल्लाह इल्जाम धरा है। और सही मुस्लिम की मुकदमा में इमाम मुस्लिम एक हदीस लेके आए हैं कि मन हद्दस अन्नी बि हदीसिन, के जिस शख्स ने मेरी तरफ ऐसी बात निस्बत कर दी, यरौन्नहु कादिब, उसको पता है कि ये झूठ है, फरमाया फहुव अहदुम मिनल कादिबीन, वो शख्स झूठों में से एक बड़ा झूठा शख्स है जिसने मेरी तरफ ये बात निस्बत कर दी। और मुतवातिर अल्फाज के साथ जो हदीस मौजूद है, मन कदबा अलैया मुतअम्मिदन, जिस शख्स ने मुझ पर जानबूझकर झूठ बांधा, फलियतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, उसको चाहिए कि अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। अल्लाह करीम हमें इस अंजाम से महफूज फरमाए। मेरे मोहतरम भाइयों, ये दुआएं अपनी जगह पे मुसल्लम है, अहादीस में मुख्तलिफ जगह पे इन दुआओं की फजीलत मौजूद है, लेकिन आपने एक खास चीज बनाकर उसको नमाज का नाम दे दिया और एक मखसूस वक्त बना के उसकी 12 रखते भी कर दी और फिर साथ ये भी कह दिया आप ये करेंगे तो आपको इतना सवाब भी होगा, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये किस हदीस में लिखा हुआ है? ये ज़खीरा अहादीस में अब आप तसव्वुर करें, आजकल अल्लाह ताला ने जिस तरह की सहूलियत दी, ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर मौजूद हैं, आप चंद अल्फाज लिखें आपको पूरी अहादीस के इल्म की स्क्रीनिंग हो जाती है कि ये हदीस कहाँ कहाँ पे मौजूद है। वो ज़माना था जब हमारे अकाबरीन उलमाए किराम एक एक हदीस के लिए और किताब को ढूंढने के लिए सैकड़ों हजारों मीलों का सफ़र किया करते थे। आज तो अल्लाह ताला ने माशाल्लाह इतनी सहूलियत दे दी है, ऐसे ऐसी एप्लीकेशंस मौजूद हैं कि आप अरबी के चंद मतून लिखें, चंद अल्फाज लिखें तो आपके पास सारी हदीस खुल के और पूरी स्क्रीनिंग होकर सामने आ जाती है, फलां फलां किताब में मौजूद है। तो आप देखिए अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह, अल मौज़ूआत उनकी किताब है, उसकी दूसरी जिल्द के 438 नंबर सफ़े पे लिखा है कि इब्ने जहज़म इसमें शख्स है वो झूठ बोलता था, बाकी इसके रावी सारे मजहूल हैं। हदीस की सेहत के हवाले से जिस हदीस को आपने सही कहना है उसके लिए जो शरायत है उसमें से एक शर्त भी, 5 में से एक भी पूरी नहीं हो रही, हम इसको कैसे हदीस मान लें? और अल्लामा इब्ने रजब हम्बली रहमतुल्लाह अलैह लताइफुल मारिफ में लिखते हैं कि इस हवाले से इस नमाज को साबित करने के लिए जितनी रिवायात बनाई गई हैं वो सारी की सारी झूठ पे मबनी है, एक भी सही सनद के साथ वो रिवायत मौजूद नहीं है। और अल्लामा नववी रहमतुल्लाह अलैह अल मजमू में उनका कौल मौजूद है कि इस हवाले से जितनी रिवायात इकट्ठी की गई हैं सब की सब बातिल हैं, एक भी सही सनद के साथ सेहत के साथ मौजूद नहीं है। और तज़किरतुल मौज़ूआत में मोहम्मद ताहिर हिंदी का कॉल है कि सलातुर रगाइब मौज़ूउन बिल इत्तेफाक, सारी की सारी मौजू है, मौजू का मतलब होता है मन घड़त, फैब्रिकेटेड, जिसका असलियत से कोई ताल्लुक नहीं है। अब आप तसव्वुर करें उलमाए किराम ने हमारी सहूलत के लिए पूरी कलेक्शन कर दी, ये मौजूआत है, ये फैब्रिकेटेड है, मन घड़त रिवायत, कि इसमें जितनी भी होंगी उसका ताल्लुक सही हदीस है
नहीं है, वो सारी इकट्ठी करके किताब बना दी ताकि उम्मत के लोग इससे धोखा ना खा जाए। आप कोई आम शख्स वहां से पढ़े और फिर वहां पे कहे कि मैं हवाला दे रहा हूं मौजूआ शरीफ में लिखा है, तो आप 10 मरतबा भी उसके साथ शरीफ लगा देंगे वो हदीस नहीं बनेगी, वो मन घड़त रहेगी, उसका असलियत से कोई ताल्लुक नहीं है। और इन्हीं मौजूआत में आप सुन के हैरान होंगे, उतलुबुल इल्म वलो कान बिस्सीन, इल्म हासिल करो खातुमे चीन जाना पड़े, इसका भी हदीस से कोई ताल्लुक नहीं है। और आपने बचपन से स्कूलों की दीवारों पर चार्ट्स पे ये चीज़ें हदीसें पढ़ी हैं कि इसको हदीस कहा जाता है, ये किसी हदीस में इसका दूर दूर से कोई ताल्लुक नहीं है। फिर मेरे भाइयों दूसरी बात, रजब के मखसूस रोज़े, आप याद रखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम आप सोमवार का रोज़ा रखते, जुमेरात का रोज़ा रखते, अय्याम 20 का रोज़ा रखते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की आदत मुबारक थी। आप जब भी ये रोज़ा रखेंगे इंशाल्लाह आपको इस नस्बत से दोहरा सवाब मिलेगा, सुन्नत पे अमल करने का अलग सवाब मिलेगा और रोज़ा रखने का अलग इंशाल्लाह सवाब मिलेगा। और वो हदीस याद रखा करें जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया मन सौमा यौमन फी सबीलिल्लाह, जिसने अल्लाह के रस्ते में अल्लाह की रजा के लिए एक रोज़ा रखा, बअदल्लाहु वजहहु अनिन्नारि 70 खरीफा, अल्लाह करीम उसके चेहरे से 70 साल की मुसाफत से जहन्नम की आग को दूर कर देते। अब जब इतनी फजीलत रोजे की मौजूद है तो कमजोर रिवायात का सहारा लेकर रजब के रोजे को क्यों साबित करना है? सोमवार जुमेरात का किसी शख्स को रोजा रखने दे, उसके 8 रोजे वैसे ही हो जाने हैं, वो 3 अय्याम में 20 के रखेगा, 11 रोजे उसके वैसे ही हो जाएंगे। आप क्यों उसको गलत तरफ लगा के, गलत हदीस बता के, मन घड़त रिवायत बता के उसको गलत तरफ लगाते हैं? अल्लाह करीम हमें समझ अता फरमाए। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, मा सहा फी फज़ल रजब व फी सियामिहि अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम शैउन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से रजब के रोजे के हवाले से कोई सही सनद के साथ कोई हदीस मौजूद ही नहीं है, कोई हदीस मौजूद नहीं। और अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि अलैह वो फरमाते हैं, लम यरिद फी फज़ल शहर रजब वला फी सियामिहि वला फी सियामि शैइन मिन्हुम मुअय्यिनन वला फी क़ियामि लैलतिन मख़सूसतिन फीहि हदीसुन सहीहुन यस्लुहु लिल्हुज्जा। रजब के किसी दिन के हवाले से आप इस दिन का रोज़ा रखें, इस रात का क़ियाम कर लें, ये कर लें, सवाब मिलेगा, कोई एक हदीस भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ही नहीं है कि जिससे दलील पकड़ी जा सके। और फिर मेरे भाइयों फरमाते हैं, वो अम्मल हदीस الواردة في فضل رجب او في فضل صيامه او صيام شيء منه صريحة فهي على قسمين। हाँ, जो हदीसें लोग पेश करते हैं वो दो ही हो सकती हैं, अम्मा ज़ईफ़तुन औ मौज़ूअतुन, या तो वो कमज़ोर तरीन इतनी है कि उससे भी दलील नहीं पकड़ी जा सकती, अम्मा मौज़ूअतुन, या वो फैब्रिकेटेड है, मौजू है, उसे भी दलील नहीं पकड़ी जा सकती। तो किस बिना पे, किस चीज़ की बिना पे मेरे मोहतरम भाइयों हम ये काम करें, जब शरीयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे लिए ऐसी बेहतरीन और ऐसी क्लियर किस्म की तालीमात हमारे लिए नाजिल फरमाई हैं, हम कमज़ोर दलाइल का सहारा नहीं ले सकते। और आपको खुश होना चाहिए इस बात पे कि आपका ताल्लुक उस फिक्र के साथ है, उस सोच के साथ है कि आपकी बुनियाद इताते इलाही और इताते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम खुश हैं और ये एजाज है हमारा कि हमारा इससे हटकर तीसरा कोई रास्ता ही नहीं है। हम उस बात को इंशाल्लाह सीने से लगाएंगे जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में बताई, जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत से साबित फरमाई, अपनी बात से, अपने कौल से इरशाद फरमा दी, हमारे लिए दिनो जान से भी ज्यादा अजीज है। और मेरे भाइयों मौजू हदीस के हवाले से, मौजू हदीस के हवाले से इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह
बहुत बड़े हदीस के इमाम फतुल मुगीस में उन्होंने अलामा खतीब बगदादी अल किफाया फी इल्मे रिवाया के मुसन्निफ हैं, उनका कौल नकल किया कि जो शख्स मौजू या ज़ईफ हदीस को बयान करता है, पता है ये हदीस ठीक नहीं है, और आप माशाल्लाह इतनी मोहब्बत से इस मस्जिद में अगर जुमा पढ़ने आए हैं, बात सुनने आए हैं अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो आप इस बात को पल्ले बांध के ले जाइए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत कैसी बात होनी चाहिए और कैसी नहीं होनी चाहिए। आप किसी शख्स को, कोई शख्स आप उसकी निस्बत करके कह दें कि आपने ऐसी बात कही है, वो फौरी गिरेबान से पकड़ लेगा, मैंने कहा आपको कब कही है अभी। आप तसव्वुर करें कि जब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महशर के मैदान में अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने मौजूद हों, हम भी मौजूद हों, वहाँ पे ये कहा जाए ये हैं वो लोग जिन्होंने आपकी तरफ निस्बत करके गलत गलत बातें लोगों में मशहूर की हैं, बताओ वहाँ पे घाट कहाँ पे मिलेगा, कहाँ पे बचत होगी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हज़रत जिब्राइल को कहेंगे सुहकन सुहकन लिमन तगैर बादी, उसको वहाँ से दूर ले जाओ, मुझसे दफा कर दो जिसने मेरे जाने के बाद मेरे दीन का हुलिया बिगाड़ के रख दिया। भाइयों आप सुनिए, कहते हैं यजिबु अलल मुहद्दिस, ये बात किसी भी हदीस बयान करने वाले के लिए जरूरी है, अल्ला यरुवी शैअ मिनल अखबारिल मौदूअ, के मौजू बातों में से कोई बात रिवायत ना करे, और वल अहादीसिल बातिलतिल मौदूअ, बातिल अहादीस को रिवायत ना करे। फमन फअल ज़ालिका, जिस शख्स ने भी ये हरकत की, बा बिल इस्मिल मुबीन, उसने बहुत बड़ा गुनाह किया है, मदखल फी जुमलतिल काज़िबीन, और उसका शुमार बहुत बड़े झूठों के लोग झूठे लोगों में शुमार होगा, उसका सच्चे लोगों में कभी शुमार नहीं हो सकता। हम दुनिया में किसी के साथ लेन देन का उतार चढ़ाव कर लें, वो शख्स हमें झूठा मशहूर कर देता है कि ये वादे का बड़ा कच्चा आदमी है, ये लेन देन का बड़ा कच्चा आदमी है, और जो आपको दी बताता है हम उसके ऊपर कैसे एतबार कर लेते हैं। ये दुनिया तो वो मामला है कि जैसे ही हमारी आंख बंद होनी है हमारे मामला दुनिया से कट ऑफ। जिन मामलात ने कबर में भी और कबर के बाद हशर में भी हमारा साथ देना है, जिस बिना पे जन्नत और जहन्नम का फैसला होना है, हमारी अकल हमारी सोच और फिक्र इस बात को कैसे गवारा कर लेती है कि हम उस शख्स को भी तस्लीम कर रहे होते हैं, उसकी बातों को भी तस्लीम कर रहे हैं, हमारी अकल किसी काम को, क्या उसको सही और गलत की कोई पहचान नहीं रहती। मेरे भाई अल्लाह करीम हमें समझ अता फरमाए। और आज की आखिरी बात जो इस रजब के महीने के हवाले से, कि रजब की 27वीं रात को इबादत और अगले दिन का रोज़ा, क्यों? अगर जी आपको 27वीं रात मेराज हुआ था, दलील क्या है? बस हुआ था, कुरान करीम में मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं है। सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير। इसमें तो कोई शक नहीं है, हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है, लेकिन उस बारे में अलामा इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी की शरह फतुल बारी में 10 से ज्यादा अकवाल नकल किए, जिसमें डेट का तायुन नहीं है, साल का तायुन नहीं है। ये तो हिजरत से एक साल कबल का वाकया भी इब्ने साद में मौजूद है, हिजरत से 8 माह कबल रजब 12 नबी में भी ये वाकया मौजूद है, यानी जो मुख्तलिफ अकवाल उलमा के मुहद्दिसीन के मौर्रहीन के मौजूद हैं। लेकिन मेराज हुआ था, मेराज हुआ था, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। दिन की तख्सीस आज तक नहीं हो सकी। जब दिन की तख्सीस मौजूद नहीं है तो क्यों इस दिन का रोजा जो है वो फर्ज कर दिया? क्यों रात का जागना लोगों के लिए वाजिब कर दिया है? क्यों रात का क्याम लोगों के लिए जरूरी कर दिया है? शरीयत में जिस बात की दलील नहीं है, आप उसको दलील बना के रात को लोगों को जगाएं और उनका क्याम करवाएं, और जब फजर पढ़ने की बारी आती है वो घर में जाके सो जाते हैं,
उससे बड़ा तो बदतरीन आदमी कोई नहीं है जिसने अपने नफल के लिए फराइज को जानबूझकर छोड़ दिया और मसाजिद या ऐसी जगहों पे जाके उसने खाने पीने की गरज से रात तो जाग ली लेकिन उसके पास दलील कोई भी मौजूद नहीं। और इसमें ये आखिरी बात, ये माजरत के साथ ये सुन लें, वो मैंने तीसरी बात को आखिरी कह दी है, 22 रजब इसी महीने आ गया। उस रजब को 22 रजब को क्या है जी, ये कुंडे, ये जो है ना हलवा पूड़ी खिलाई जाती है, किस वजह से? अच्छा, अब आप तसव्वुर करें कि किसी शख्स को भी, जो शख्स आपको खाना पेश करे, आप उससे ये तो दलील पूछ सकते हैं ना, भाई इसका कोई सबूत है? एक शख्स कहता जी जी हाँ है। उसको पूछा कि कुंडा किस जुबान का लफ्ज है, उसके कान खड़े हो गए हैं कुंडा। तो जब आपने, हम तो अपनी जुबान में कुंडे, मुझे तो दो तरह से पता है, एक तो जिसमें वो दूध वाले दही जमाते हैं उसको कुंडा कहते हैं, या अपनी पंजाबी जुबान में कहते हैं फलां शख्स का कुंडा हो गया। अब अगर किसी को इसके अलावा किसी मानी का पता है तो वो मेरे इल्म में इजाफा कर दे, ताकि हमारे जो सैकड़ों सामईन हैं और इस फिर सोशल मीडिया पे हजारों माशाल्लाह लिसनर्स और व्यूअर्स हैं, वो भी इसको देखें, उनके ईमान में भी इजाफा हो कि कुंडा किस जुबान का लफ्ज है। दास्तान अजीब एक हिंदुस्तान में छपी है फारसी जुबान में, उसमें ये दलील उससे ली है, हिंदुस्तान में छपी फारसी जुबान में, दलील उससे ली कि जो शख्स 22 रजब को इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत करके कौल लिखा है कि मेरी निस्बत से जो शख्स लोगों को ये खाना खिलाएगा उसके बाद जो मुराद मांगेगा पूरी होगी, वो उसकी मुराद पूरी ना हुई तो वो क्यामत वाले दिन उसका हाथ होगा, मेरा दामन होगा, वो मुझे पकड़ ले, ये उसमें लिखा होगा। हकीकत ये है कि कातिब वही सईदना हजरत अमीर मुआविया रदियल्लाहु ताला अन्हु 22 रजब को उनकी वफात हुई थी। ये जो लोग सहाबा से बुगज रखने वाले, जो सहाबा से नफरत रखने वाले, ये उन्होंने इस दीन का हिस्सा बनाया है कि उस दिन अमीर मुआविया नौज़ु बिल्ला वो दुनिया से रुखसत हुए, लिहाजा उस खुशी में जो है ना हम लोगों को मीठा खिला के खुशी मना रहे हैं कि हमारी जान छूटी। क्या ये मुसलमान, हमारी गैरत कहाँ जाती है? हम इसी निस्बत से ही सहाबा किराम की नामूस के हवाले से इंशाल्लाह अगला जुमा पढ़ाएंगे इंशाल्लाह ताला। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह करीम जो सुना है सुनाया है, हमें खालिस किताब व सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।